अस्सलाम वालेकुम। हायर पाकिस्तान एसी के ख़रीदारों के लिए कैश बैक ऑफ़र लेके आया है। तो एसी की ये स्पेशल ऑफ़र है जो विंटर सीज़न के लिए है। तो इसमें यूवी इन्वर्टर और प्यूरी इन्वर्टर और ग्राउंड फ्लोर पे 5,000 रुपये कैश बैक है। और जो भी डोमेस्टिक एसी आप परचेज़ करेंगे उस पे 100% रिफ़ंड है, जो बाया कुरंदाजी होगा, और आप उसे जितना भी अपना रिफंड वापस ले सकते हैं। तो किस तरह ले सकते हैं, तो उसमें ये एक क्यूआर कोड दिया गया है। जब ये क्यूआर कोड आप इसे स्कैन करेंगे तो एक एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा। उसमें आप अपना नाम, अपना डाटा, फ़ोन नंबर और आईबीएन नंबर वगैरह अपना डालेंगे और करेक्ट डाटा डालेंगे, जिससे आपको वेरीफाई करने के बाद कंपनी आपको प्यूरी इन्वर्टर और यूबी इन्वर्टर पे 5,000 रुपये कैश बैक है। और डोमेस्टिक दूसरे किसी भी एसी की परचेजिंग पे ये बात जहन में रखें कि इंस्टॉलेशन के बाद है। तो आईबीएन नंबर लगाना भी ज़रूरी है, और फ़ोन नंबर, ये सारा डाटा जो फिल करेंगे कंपनी के पास जाएगा और कंपनी आपको आपके उसी नंबर पे कैश बैक कर देगी। हायर इंस्पायर्ड लिविंग।